हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू डॉक्टर आयुर्वेदा। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे खांसी में अंजीर के प्रयोग के बारे में, अर्थात अंजीर के प्रयोग से खांसी को कैसे ठीक किया जा सकता है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। पहले आप एक अंजीर खा लीजिए। अंजीर खाने के बाद 3 से 4 ग्राम ऊपर से जीरा खा लीजिए। इससे खांसी में तुरंत लाभ होगा। छाती में जलन जो हो रही है उसमें तुरंत आराम मिल जाएगा, और जो बलगम अंदर जमी हुई है, कफ जो जमा हुआ है, वह आसानी से बाहर निकल जाएगा। मेरे द्वारा बताए गए ये प्रयोग पेटेंट प्रयोग हैं, इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इन्हें आप यूज करके लाभ उठा सकते हैं।